May we request Sister Pushpa to kindly honor Her Excellency with a shawl. We are looking forward to Right Reverend Bishop Dev Prasad Garnawa, President of Catholic Diocesan Education Society, to come forward and give away the school memento to Her Excellency as a token of love and gratitude. We invite Father Manager, Reverend Father Marshall Dodia, to give Her Excellency a small token of remembrance on behalf of the school family. We are very glad to announce that Her Excellency Mrs. Margaret Alva, the Governor of Rajasthan, has spent 1 hour, 20 minutes in the school campus with us by being the chief guest and by inaugurating the Diamond Jubilee function of our school. Her presence has encouraged all of us. We express our deepest gratitude to Her Excellency for sparing her valuable time for us. Kindly accept our heartfelt thanks, prayers, Your Excellency. We will always cherish the moments spent with you. Mananiya Atithigan, Mahamahim Srimati Margaret Alva, Rajyapal Rajasthan, ab yahan se prasthan karengi. What has been the most remarkable achievement of women in this century? One of the winning entries in Discovery Channel said that the greatest achievement of Asian women in 20th century has been to survive. The girl child is considered as a burden because of the dowry system and domestic violence in many families. The birth of a girl child is lamented upon. The population census declares that there is gender inequality in India with 93.3 women against 100 men, while in Africa and Southeast Asia exists equal ratio. Yes, that is why 40 to 50 million females are missing from the Indian population. Do you know, Asta, many girls are murdered before they are not even born. They are killed in the mother's womb. Why? Because they are females. And this type of brutal killing is known as female feticide, as a poor fetus cannot oppose or raise its voice. The fetus is living, but with no choice and no voice. Come on, dear audience. Jeene ki lalak sabko hai. Aaiye. आपको हम कक्षा सातवीं के छात्र छात्राओं द्वारा प्रस्तुत एक मर्मस्पर्शी नाटिका दिखाएं। सावधान, संभल कर बैठिए। यह नाटिका इतनी सटीक व यथार्थ के करीब है कि कहीं आप भावुक न हो जाएं।
सुखद दिन का प्रारंभ हुई जब उनके माता पिता सुनीता और सुरेश ने साथ फेरे लिए थे। कन्यादान की रस्म पूरी करें। अरे सुन, ये कन्यादान क्या होता है? अब लड़की वाले अपनी सुपुत्री को सदा के लिए वर के परिवार को दान करेंगे। लोग हर समय हम लड़कियों को पराया धन कहते हैं, पापा कहते रहते हैं। गुड़िया अपने घर चली जाए तो हमारी चिंता दूर हो, तो फिर ये कन्यादान क्या है? जिसकी चीज उसे दे दी और कह रहे हो हमने दान किया, वह तो तुम्हारे पास ऊपर वाले ने कुछ दिनों के लिए अमानत के तौर पर रखा था। उसे जहाँ जाना था वहाँ चली गई, तो इसमें दान का सवाल कहाँ? हमारी संस्कृति में जब दहेज का दान नहीं था तब वास्तव में कन्या को दान में दिया जाता था। अब तो वर को लाखों में खरीदा जा रहा है, कन्या भी दे दो पैसे भी दे दो। अरे लड़की को एक गाय या बछिया है जो दान में दे रहे हो, या कोई रुपया पैसा है कि किसी को दान में दे दिया? अरे वह तो लक्ष्मी है, सरस्वती है, उस शक्ति की उपासना करो मूर्खो, उसे दान में क्या दोगे? सुनते हो, आज पेट में कुछ हलचल हुई, लगता है मैं माँ बनने वाली हूँ। यह तो तुमने बड़ी खुशी की बात सुनाई। आने दो हमारे वंश के भविष्य को, मैं उसे बड़ा डॉक्टर बनाऊंगा। और आने वाली लड़की हुई तो? ऐसे शुभ घड़ी में अशुभ बातें ना करो, पहला तो लड़का ही होगा, यही परिवार की मर्यादा और सुंदरता है। लड़का नहीं हुआ तो वंश कैसे चलेगा? परंतु प्रकृति के आगे इंसान का भला क्या चलता है? सुनीता ने एक सुंदर कन्या को जन्म दिया। सुरेश मन कसोड़ कर रह गया, पर कुछ बोला नहीं। किंतु उसकी मां ने रोज रोज सुनीता को ताने देना नहीं छोड़ा। वर्ष बीत गए, सुनीता ने दूसरी बार भी बेटी को जन्म दिया। अब वह फिर गर्भवती थी, किंतु इस बार परिस्थितियां कुछ भिन्न थी। सुनीता की कोख में
एक नहीं दो बच्चियां पल रही थी। गर्भवती होने की बात सुनकर ही सुरेश चिढ़ गया। शर्म नहीं आती? पहले से दो पैदा करके रखी हो, क्या उससे मन नहीं भरा? इसमें मेरी क्या गलती है? तुमने ही तो कहा था एक चांस और ले लेते हैं। तुमने ये नहीं सोचा कि अभी मैं ऑफिस के चक्कर में कितना उलझा हुआ हूं? उधर छोटी बहन भी छाती पर बैठी है, उसकी शादी करनी है, बाबूजी रिटायर हो चुके हैं, अब मुझ में एक और लड़की पालने की हिम्मत नहीं है। इधर पति पत्नी को यह आभास भी नहीं हो रहा था कि कोख में पल रहे दोनों बच्चों को भी इस बात का एहसास हो रहा है। दीदी, क्या पापा को हमारे आने से खुशी नहीं हुई? अरे छोटी, पापा को अब तक यह भी नहीं मालूम कि हम दो हैं और दोनों लड़कियां। जरा रुक जा और देख, जब उन्हें पता चलेगा तो उन पर पहाड़ टूट पड़ेगा और ना जाने हमारा क्या होगा। तो क्या लड़की होना इतनी बुरी बात है दीदी? पता नहीं छोटी, शास्त्रों पुराणों महाकाव्यों में तो नारी को पूजनीय कहा है। स्त्रियों में वे सभी गुण हैं जो एक साथ अन्य किसी भी प्राणी में नहीं होते। फिर भी हम सदियों से हर स्थान पर हर व्यक्ति से शोषण की शिकार बनते आए हैं। भाई जी, एक और बर्तन लाना, दूध ज्यादा लाया हूँ। बधाई हो, बछिया हुई क्या? अरे कहाँ बीबी जी, इस बार भी बछड़ा। लगता है यह भैंस तो मेरे धंधे को पूरा चौपट करके रहेगी। बछिया दे तो धंधा कुछ आगे बढ़े। पर बछिया हो या बछड़ा, ये हमारे हाथ में तो नहीं है ना, ये तो ईश्वर की प्रकृति की मर्जी है। दीदी, लगता है जानवरों में मादाओं को ज्यादा महत्व है। हम इंसान की जगह भैंस की कोख में जन्म लेते तो बेहतर होता ना? बात तो सही है छोटी, हमारे देश में गाय को माँ के समान पूजा जाता है और स्त्री के साथ जानवर की तरह व्यवहार किया जाता है। उधर देख, मुर्गों को कोई नहीं पूछता, बेचारा कट जाता है। मुर्गियां अंडे देती हैं, चूजे देती हैं, उसे कोई नहीं मारता, उनकी खूब इज्जत होती है। लेकिन औरत भी तो बच्चे देती है, फिर उसकी इज्जत क्यों नहीं होती? कभी कभी मेरे पास तुम्हारे प्रश्नों का उत्तर नहीं है छोटी। काश हम उस समाज के रखवाले कहने वालों से ऐसे प्रश्न कर सकते। सुनो, कल सुबह खाली पेट रहना, डॉक्टर ने कुछ जांच लिखवाई है। रिपोर्ट कब तक मिल जाएगी? शाम तक मिल जाएगी। ये कैसी जांच है? मेरा स्वास्थ्य तो ठीक है। इसे सोनोग्राफी कहते हैं। इससे पता चलेगा कि हमें बेटी होगी या बेटा। लेकिन ये तो गलत है, शासन के अनुसार ये अपराध भी है, कहीं पुलिस केस हुई तो? वो सारी जिम्मेदारी डॉक्टर खुद संभाल लेंगे, ये एक पूरी तरह से सुनियोजित प्रक्रिया है। लेकिन ऐसा काम करने से मेरा मन नहीं करता। मैं तुम्हें लाख बार समझा चुका हूँ कि मैं एक और बेटी पालने की स्थिति में नहीं हूँ। ऊपर से माँ की रोज रोज की चिट चिट से मैं तंग आ गया हूँ। अब मुझसे ज्यादा सवाल ना करो। पापा पापा, आज मैंने स्कूल में एक अच्छा डांस सीखा है। यह नृत्य सिखाता है कि जो भी पुण्य का कार्य करेंगे वे स्वर्ग जाएंगे और अधर्म करने वाले नरक में जाएंगे। पापा, मैं डांस करके दिखाऊं? तुम जाकर अपना होमवर्क करो, अभी मुझे डांस देखने की फुर्सत नहीं है। क्यों बिचारी का दिल तोड़ रहे हो? एक दो मिनट देर हो जाएगी तो कौन सा पहाड़ टूटने वाला है। चल बेटी, तू डांस दिखा। स्वर्ग ही है शाश्वत रूप में, इसकी उपमा होती हरदम। स्वर्ग ही है शाश्वत रूप में, इसकी उपमा
फिरते करती हो। ठीक है ठीक है, नाच गाने से पेट तो नहीं भर जाएगा, बड़ी होकर नौकरी गृहस्थी करेंगी या नाचती फिरेंगी। चल अभी अपना होमवर्क करो। और शाम तक रिपोर्ट मिल गई। एक नहीं दो बेटियों की वास्तविकता सुनकर सुरेश हताश हो गया। उसकी मां हाथ धोकर पीछे पड़ गई। क्यों बेटा रिपोर्ट मिल गई? हाँ मिल गई। क्या हुआ, डॉक्टर ने क्या कहा? होना क्या था, जिसकी आशंका थी तो ही हुआ। एक नहीं दो हैं और दोनों लड़कियां। हाय रे दैया, ये किस जन्म का कर्म है कि भगवान हमारे पीछे हाथ धोकर पड़ा है। जरूर इस औरत में कुछ खोट होगी। अब क्या करोगे? क्या करूं, कुएं में कूद जाऊं या फंदे में लटक जाऊं? तुमने भी तो नाक में दम कर रखा है। गुस्सा मत हो बेटा, जो मैं कहती हूं वैसा कर। उसी डॉक्टर के पास जा और सफाई करवाओ। लेकिन मां। लेकिन लेकिन कुछ नहीं, अगर तुम उन लड़कियों को घर लाओगे तो यह समझो कि हमारा सर्वनाश हो गया। दीदी ये लोग क्या कह रहे हैं कि पेट साफ करवाओ? हम क्या कोई कीचड़ या गंदगी है कि वे साफ करेंगे? छोटी हम नहीं, इनकी सोच इनके काम गंदे हैं। पर इतनी समझ इनने कहा? एक और यही समाज कहता है कि स्त्री ईश्वर की अनुपम रचना है, स्त्री जीवन दायिनी है, ममता की मूरत है। दूसरी ओर यही लोग गर्व में ही हमारा सर्वनाश करने पर तुले हैं। अंत में वह विकराल दिन आ ही गया। आज का दिन छोटी और दीदी की जिंदगी का आखिरी दिन है। सुनीता उस रात को सो भी नहीं पाई थी। कई डरावने सपने, कई डरावने आवाजें उसके मन व आत्मा को खाए जा रहे थे। तुम हत्यारिन हो। तुम एक नहीं दो दो हत्याओं की अपराधी हो। तुम नारी जाति के लिए एक कलंक हो। अपने ही खून की कातिल हो। पापा मम्मी, मैं आप पर बोझ नहीं बनूंगी। हम पर रहम कीजिए पापा। दो नन्हे मासूमों की मृत्यु शैया तैयार हो रही थी। डॉक्टर, नर्स, अटेंडेंट, एनेस्थेटिक नाम के खूनी अपना अपना हथियार लिए बलि चढ़ाने के लिए तैयार थे। हम दोनों सुन्न थी। छोटी बुरी तरह से मुझसे लिपट गई थी। मैं उसे खोखला आश्वासन दे रही थी। मैंने उसे पूरी ताकत से समेट लिया और कहा, चलो छोटी अब परमपिता ईश्वर का नाम ले। Oh,
अंत में यही विनती है प्रभु, दे इन समझदार कहने वाले नरहंतकों को थोड़ी सी समझ, थोड़ा प्रेम और साहस। ये लोग समझ जाएं कि किसी का जीवन नष्ट कर नहीं, बल्कि किसी को जीवन देकर ही वंश का उद्धार होगा, मोक्ष प्राप्त होगा और जीवन सार्थक होगा। बंद करो छोटी, ये देख अस्पताल के सामने यह लोग धरना दे रहे हैं। हाँ दीदी, सभी धर्मों के लोग इकट्ठे हैं। इस्लाम धर्म हर प्रकार की भ्रूण हत्या का निषेध करता है। हदीस में कहा गया है, अल्लाह कहता है, जिसने भी दो कन्याओं का उचित परवरिश किया वह न्याय के दिन मेरे निकट होगा। शरीयत के अनुसार गर्भ के बच्चों का लिंग जांचना भी अपराध है। वेदों में लिखा है गर्भपात महापाप है। विष्णु स्मृति के अनुसार भ्रूण हत्या एक पवित्र और ज्ञानी व्यक्ति की हत्या के समान है। हिंदू नीति के अनुसार गर्भवती स्त्री की हत्या, उसके भ्रूण की हत्या एक ब्राह्मण की हत्या के समान है। ख्रिस्तीय धर्म सिखाता है कि ईश्वर ही जीवन का रचयिता और स्वामी है। जीवन उसका अनमोल उपहार है। किसी को किसी भी दूसरे जीव की हत्या करने का अधिकार नहीं है। गुरु नानक जी कहते हैं, जो स्त्री राजा महाराजों को जन्म देती है उसे तुम क्यों तिरस्कृत करते हो? हमारा जीवन संबंध और अस्तित्व स्त्री के कारण ही है, उसे क्यों नष्ट करते हो? अब सोचने और कुछ कर दिखाने की बारी आपकी है। हम में भी जीने की ललक होती है। यदि आप इस घड़ी जीवित हैं, तो ये केवल इसीलिए कि किसी ने आपका ख्याल रखा, आपको जन्म लेने का जीने का अवसर प्रदान किया। तो क्या आप हमें, मुझे और छोटी जैसी हजारों बच्चों से देना नहीं चाहेंगे? आप लोगों ने मेरी आंखें खोल दी। हे भगवान, मैं कैसा अनर्थ करने जा रहा था। मेरे सुख चैन के लिए अपने जिगर के टुकड़ों को बलि चढ़ाने जा रहा था। सुनीता, मुझे माफ कर। चल अब घर चलो। चारों लड़कियां हो तो क्या हुआ, मैं दुनिया के सामने और मेरी अंतरात्मा के सामने गर्व से सिर उठा के तो जी सकता हूं?
I am very happy today and I am getting ready as I have been invited for a birthday party. Whose birthday? My friend's birthday. Okay. But do you know that there is one more birthday celebration today? Hey Laksh, whose birthday is there which I don't know? You know it, but you don't know that you know it. What I know and don't know? It is the 60th birthday of a grand school, as it is the Diamond Jubilee this year. Which school? St. Paul's Senior Secondary School at Udaipur. Ah, I knew it, but I never knew that I know it. How sweet! The little diamonds of St. Paul's School celebrate the Diamond Jubilee of their school. So come on, stop now, rush to the party, hosted by the HKE students, as it's getting late. It's your birthday. Your birthday.